जैसे कि आपको एक साड़ी में 5 टिकट निकला है, ठीक। अगला बात हुआ कंपनी से तो बोला है आपको 5 टिकट का उतना ही पैसा में इनाम मिलेगा। ओके। तो 2 कार्ड को छिला गया जिसमें एलईडी टीवी और मार्बल चूल्हा आपको मिल चुका है। है। ये 2 कार्ड आपको कंफर्म हो चुका है। तो आप 2 सामान टीवी, एक मार्बल चूल्हा। इसका हिसाब है, बर्नट है, नट है। ये देखिए, ये भैया दिखा रहे हैं, के भी देख सकते हैं। ये देखिए, आपको चढ़ा के भी देखा, देखिए कितना वजन होगा इसमें। काफ़ी मजबूत चूल्हा है। ठीक, आगे बताइए। आप समझिए, अब जैसे 3 गो टिकट आपका बंद है। ठीक। 3 टिकट में बिना खोले हुए पता लगेगा कि इसमें क्या भैया? नहीं पता लगेगा। नहीं लगेगा। नहीं। ऊपर से कुछ छापा उससे हमको कोई माने मतलब नहीं। सही बात है। इसको स्क्रैच करेंगे, जो लिखा रहेगा लाल पेन से इसके अंदर वो हम आपको देंगे। ठीक। देख लीजिए इसमें इनाम में क्या क्या अब निकलेगा। 3 कार्ड है, 3 कार्ड में कहीं किसी कार्ड में फ्रिज निकलता है तो कंपनी इसका 12,000 रुपया छापे हुआ है, 12,000 पैसा ही मिलेगा। ठीक। एलईडी टीवी निकल गया तो हम एलईडी टीवी आपको दे चुके हैं। ठीक। कहीं फिर से टीवी निकलेगा तो फिर से टीवी मिलेगा। ठीक। गैस चूल्हा यानी मार्बल चूल्हा निकला है, आपको मार्बल चूल्हा हम दे चुके हैं। ठीक। मोबाइल निकलेगा तो कहिएगा से भैया हमको मोबाइल वीवो के चाहे कोई कंपनी का खरीद के दीजिए, तो हम लोग खरीद के नहीं देंगे उसको। कंपनी 11,000 रुपया लिखा है, 11,000 रुपया हम देंगे, इस पर लिखा हुआ है। सही बात। साइकिल निकलेगा तो साइकिल हम पैसा ही मिलता है, साइकिल हम नहीं लेके चलते हैं, उसको 6,000 रुपया लिखा है, 6,000 रुपये हम देंगे। क्या समझे? हॉटपॉट रोटी गर्म करने वाला यानी गर्म करके रख दीजिए, जिसमें हॉटपॉट रोटी गर्म रहने वाला होता है। अगर इस कार्ड को खोलेंगे भैया हॉटपॉट निकलेगा तो हम आपको हॉटपॉट देंगे, इसका पैसा नहीं लिखा है, पैसा नहीं देंगे। क्या समझे? सही बात है। कूलर जो हवा खाने वाला होता है, कूलर निकलेगा, किसी कार्ड में कूलर निकल गया तो इसका कंपनी 2,500 रुपया लिखा है, 2,500 रुपया हम देंगे। एलईडी लाइट बिना चार्जर बिना बॉल के मिलता है, वो चार्ज करके यानी जलाने वाला होता है। अगर एलईडी लाइट इसमें निकल जाएगा तो हम एलईडी लाइट देंगे, बोलिएगा भैया एलईडी लाइट नहीं लेंगे पैसा लेंगे, तो इसका पैसा लिखा नहीं है कंपनी, हम पैसा नहीं देंगे, उसका एलईडी लाइट का लाइटें देंगे। क्या समझे? सिलाई मशीन अगर दर्जी मशीन होता है तो किसी का चलाने आता है, किसी का नहीं आता है, तो सिलाई मशीन निकलेगा तो इसमें 7,500 रुपया लिखा है, कंपनी 7,500 रुपये देंगे। चांदी का पायल में होता है, चांदी का पायल निकलेगा तो 9,000 मिलेगा। अगर बिछिया निकल गया तो कंपनी उसका पैसा लिखा होगा, जितना काट पर हम पैसा ही देंगे। और बिछिया निकलेगा, चांदी का पायल निकल गया तो 9,000 मिलेगा। बिछिया निकल गया, जो पैसा काट पर लिखा रहेगा 200, 400, 500, 1,000, 10,000 वो आपको मिलेगा। रह गया बात खाली का, अगर इस कार्ड को खोलेंगे 3 कार्ड में एको कार्ड का ही सादा चला गया, प्लेन चला गया, इनाम नहीं निकला, इसमें खाली चला गया, तो आपको कंपनी टीवी और सारी जो मार्बल चूल्हा निकला आपको फ्री में दिया जाएगा, सारी भी मिलेगा फ्री, पैसा आपको रिटर्न कर दिया जाएगा। एक कार्ड खाली जाएगा तब 0 नंबर आएगा तब। देखिए कूपन स्क्रैच करने के बाद इस कूपन को घस दीजिएगा। अभी 2 कूपन घसाया है, अभी नहीं लीजिएगा, समझा दिए तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं।